जय सिया राम दोस्तों, एलारिगो नमस्कारा एंड वेलकम टू माय व्लॉग। बारिश तेज़ थी, दादी माँ यहाँ पे बैठ के अंगूर बेच रही थी और वहाँ पे कोई कस्टमर नहीं था। तो मैंने सोचा क्यों ना दादी जी की थोड़ी हेल्प की जाए। तो मैं दादी माँ के पास गया, उनसे उनका हालचाल लिया। उनसे मैंने थोड़े से अंगूर लिए जो उन्होंने बड़े ही प्यार से मुझे दिया। मैंने उस अंगूर के लिए दादी माँ को थोड़े पैसे दिए, प्लस दादी माँ को एक छोटा सा गिफ्ट दिया अपनी तरफ से, जो कि था थोड़ा कैश और चॉकलेट। दादी माँ इमोशनल थी, खुश थी, उन्होंने मुझे बहुत सारा ब्लेसिंग्स दिया और मैं ये खूबसूरत इम्पोर्टेड दिखने वाले अंगूर जो कि यहीं पे उगाए गए थे, उन्हें लेके मैं घर चला। तो इस तरह से ये बारिश की सीरीज़ में मुझे हार्ड वर्किंग लोगों के लिए थोड़ा कुछ करके बहुत अच्छा लग रहा था। आई फेल गुड। कीप वॉचिंग। जय सिया राम।